आपने कभी सोचा है कि लड़ाकू विमानों में ऐसे मिसाइलें क्यों नहीं होती जो पीछे की ओर भी फायर कर सके? क्योंकि अगर ऐसा हो जाए तो विमान अपने पीछे के टारगेट को भी खत्म कर सकता है। देखो, अगर कोई लड़ाकू विमान हाई स्पीड से आगे की तरफ उड़ रहा है और पीछे की ओर मिसाइल फायर करता है तो पहली बात यह है कि मिसाइल को अपने प्रारंभिक आगे की स्पीड को 0 पर करने की जरूरत पड़ेगी और फिर उसे अपने टारगेट के लिए अपोजिट डायरेक्शन में तेजी से स्पीड बढ़ानी पड़ेगी और ये स्पीड वास्तव में मिसाइल के पास होती नहीं है। और दूसरी बात यह है कि कुछ मिसाइलें रडार को नहीं बल्कि हीट सिग्नल्स को ट्रैक करती हैं। मतलब टारगेट को हिट करने के लिए टारगेट के गर्म इंजन को देखने की जरूरत पड़ेगी, इसलिए मिसाइल को पीछे की ओर फायर करना पॉसिबल ही नहीं है।